CIET NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक के छात्रों के लिए कार्यक्रम शहर की सैर। राजकुमारी प्रसाद द्वारा लिखित इस आलेख को प्रस्तुत कर रही हैं धृति चौधरी। बच्चों, एक था, पता है कौन? हाँ, और एक था, पता है कौन? हाँ, गधे का नाम था भोलू और कुत्ते का नाम था खैरू। कुत्ते और गधे में बहुत पक्की दोस्ती थी। एक दिन वे आपस में बातें कर रहे थे। सुनोगे तुम भी इनकी बातचीत? लो सुनो। खेरू, मैं तो बहुत परेशान हो गया हूँ। रोज ढेरों माल लाद कर बाजार जाऊं और फिर लौट आऊं। यही गांव का छोटा सा बाजार है। यही खेतों में से जाने वाले कच्चे रास्ते हैं। यहाँ काम करते करते मैं तो ऊब गया हूँ। और खेरू, इतना काम करने पर भी मालिक मेरी पिटाई करता है। पर भोलू, हम और कर भी क्या सकते हैं? मालिक को छोड़कर जा भी तो नहीं सकते। ये मालिक काम तो हमसे पूरा लेता है, पर खाने को इतना कम देता है कि पेट भी नहीं भरता। मेरा मालिक मुझे कल कच्चे रास्तों से लाया। भाई खेरू, वर्षा हो के चुकी थी, इसीलिए सारे कच्चे रास्ते पर कीचड़ हो गया था। कीचड़ और गीली मिट्टी में मेरे पांव धस धस जाते थे। मैंने तो सोचा है कि यहाँ से भागकर शहर चला जाऊं। वहाँ पक्के रास्ते हैं। मैंने सुना है शहर की बात ही कुछ और है। हाँ, सुना तो मैंने भी है। गांव में तो कच्चे रास्ते हैं, टेढ़ी मेढ़ी पगडंडियां हैं, जिन पर चल चल कर हम तंग आ गए हैं। शहर में खूब लंबी चौड़ी सड़कें हैं, कोल तार की पक्की सड़कें, जिन पर मोटर गाड़ी फर फर दौड़ती है। मैंने तो कभी ना मोटर गाड़ी देखी, ना रेल और ना हवाई जहाज देखा। चलो, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। शहर में खूब घूमेंगे और तमाशा देखेंगे। बड़ा मजा आएगा। बच्चों, अब खेरू कुत्ता और भोलू गधा शहर की ओर चल दिए। पता है वे क्या गाते हुए जा रहे थे? सुनो।
जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं पगडंडी जो सकरी है सकरी मतलब फसली है फसली मतलब सकरी है जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं गांव छोड़ कर जाते हैं पगडंडी से जाते हैं मैं हूँ खेरू वो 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 मैं हूँ भोलू जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं पगडंडी जो कच्ची है पगडंडी जो सकरी है शहर की सैर को जाते हैं भाई जाते हैं रास्ते में खेरू कुत्ता और भोलू गधे को टर टर मेंढक मिला मेरा नाम है टिटको राम जय जय राम जय जय राम भैया जरा बताओ कहां चले तुम बड़े ठाट से बड़ी शान से वो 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 जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं पगडंडी जो कच्ची है पगडंडी जो सकरी है सकरी मतलब पतली है पतली मतलब सकरी है गांव छोड़ कर जाते हैं पगडंडी से जाते हैं शहर की सैर को जाते हैं भाई जाते हैं शहर की सैर को जाते हैं भाई जाते हैं मुझे भी साथ ले लो खेरो भैया बोलो भैया मैं भी साथ चलूंगा शहर देखना है मुझको भी मैं भी साथ चलूंगा सोच लो टिटकू राम तुम हो इतने छोटे शहर में बहुत बड़े हैं काम पहुंचते पहुंचते हो जाएगी शाम हाँ भाई टिटकू राम सोच लो वहां पर होंगी पक्की सड़कें जिन पर चलती मोटर गाड़ियां तुम हो इतने छोटे कहीं खो ना जाओ मैं खेरू भैया बोलो भैया मैं हूँ तुम्हारा छोटा भैया मुझे भी साथ ले लो चलो मैं भी शहर की सैर करूँगा अच्छा तो चलो तुम भी चलो जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं पगडंडी जो कच्ची है पगडंडी जो सकरी है सकरी मतलब पतली है पतली मतलब सकरी है जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं भाई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं मैं हूँ खेरू वो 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 मैं हूँ भोलू हम तीनों हैं पक्के दोस्त आओ हाथ मिलाए गाते गाते जाए पगडंडी से जाए जाते हैं भाई
जाते हैं, जाते हैं भाई जाते हैं, पगडंडी से जाते हैं। चौड़ी चौड़ी सड़क कहाँ, कच्ची कच्ची सड़क कहाँ, अरे बसा हुआ है शहर जहाँ, बसा हुआ है शहर जहाँ, आ जाते हैं भाई जाते हैं, पगडंडी पर जाते हैं, जाते हैं भाई जाते हैं, पगडंडी पर जाते हैं। खैरू, भोला और टिटकू राम गाते हंसते चल दिए शहर की तरफ। गांव की कच्ची पतली सकरी पगडंडी पार करके वो सड़क के किनारे पहुंचे। खूब चौड़ी पक्की दूर तक लंबी सड़क को देखकर तीनों बहुत खुश हुए और बोले, वाह कितनी चौड़ी है ये सड़क। वाह कितनी पक्की है ये सड़क। वाह कितनी लंबी है ये सड़क। और इतनी चौड़ी है कि तीनों मिलकर एक साथ इस सड़क पर आसानी से चल सकते हैं। शहर की सड़क तो पक्की है, बारिश में भी यहाँ कच्ची पगडंडी की तरह कीचड़ में पैर नहीं धसेंगे। और बच्चों, भोलू खेरू और टिटकू राम उस लंबी चौड़ी पक्की सड़क पर चलते गए चलते गए। प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली भारत।